जी तो नाज़रीन, हम आपको एक और नई खबर देते चले। यहाँ पे जो है दहशतगर्दी से जो है एक अलग ही माहौल बना पड़ा है। मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है, ये मैंने पर्दा पीछे किया जैसे ही आज सुबह। तो इनकी लड़ाइयों की वजह से ये जो अंडा है, ये आप देख रहे होंगे कि इसके अंदर ये जो अंडा है, ये जो है इनकी लड़ाइयों की भेंट चढ़ के ख़राब हो चुका है। एक नई ज़िंदगी ने जन्म लेने से पहले ही दम तोड़ दिया। इसकी मज़ीद तफ़सीलात जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।